अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सैयद अली माजिद और आप इस वक्त देख रहे हैं पाकिस्तान 360। आज हम मौजूद हैं एनके गोट फार्म। हमारे साथ उसके ऑनर मौजूद है नोमान खोखर साहब। नोमान भाई क्या हाल चाल है? दुआएं भाई जान, अल्लाह का बड़ा एहसान है। नोमान भाई शौक कैसा चल रहा है? शौक A1 जा रहा है। किस चीज का शौक करते हैं? असल में ना मुझे शौक है सिर्फ गुलाबी बकरों का। अच्छा, और कब से शौक कर रहे हैं आप? ये मुझे हो गया कोई 3 साल हो गए हैं माशाल्लाह। तो 3 साल में मेरे ख्याल से मैंने सिर्फ गुलाबी बकरे का शौक किया। अच्छा, सिर्फ गुलाबी बकरे का शौक? गुलाबी बकरे का। तो नुमान भाई ये गुलाबी बकरा कहाँ का है? ये नवाब शाह का है। नवाब शाह का है? पाकिस्तान की सबसे जो नंबर 1 ब्रीड है ना जी, वो गुलाबी ब्रीड है पूरी दुनिया में। कमोरी बकरा और राजनपुरी बकरी का क्रॉस लिया था उन्होंने। कमोरी और राजनपुरी का मिक्स है ये। ठीक, तो इसकी कोई पहचान बताएं। इसकी पहचान है, इसके कान बहुत लंबे होते हैं। ठीक है। इसके बाल जो होते हैं ये प्योर व्हाइट नहीं होगा, वो व्हाइट कलर का होगा। सही। इसका नकोड़ बहुत अच्छा होगा, इसकी खूबसूरती में ये नंबर 1 आएगा। ये वजन बहुत ज्यादा अच्छा वजन करते हैं। तो नुमान भाई इनके एक्सपेंसेस निकालने का कोई तरीकेकार बनाया हुआ है? अच्छा यार, तरीकेकार ये नहीं होता। अगर आप देखो पूरा साल ये तो बड़ा बकरा ले ही नहीं सकते आप, महंगा है। यानी कि 10-10 लाख का, 15-15 लाख का, 20-20 लाख का ये बकरा बिक रहा है। अच्छा। अभी मेरे पास जो बकरा अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ 6.25 लाख रुपया मुझे लगा, मैंने नहीं दिया। जबरदस्त। मेरी ख्वाहिश है कि बकरा जाए 10 से 15 लाख रुपए तक जाएगा तो मैं छोड़ूंगा आज से। अच्छा। और कराची में ये मेरे ख्याल से अभी 3 बकरे हैं, जिसमें तीसरा बकरा मेरे पास यहाँ लाहौर में खड़ा है। ये कोई खास नस्ल है? प्योर खास नस्ल है ये कोई ब्रीडर बंदा है, खास शख्सियत है जिसकी लड़ी? ये असल में नवाब शाह के कुछ लोग हैं, मंगर खां बुख्ती हो गए, वजीर खां हो गए, ये उन्होंने इस ब्रीड को बहुत ज्यादा यानी कि फ्रेम दिया है। ठीक। कमोरी का तो, कमोरी के बारे में तो हमने सुना हुआ था कि कमोरी काफी एक्सपेंसिव कतर वगैरह में जाती है। कमोरी इससे भी महंगा है अभी, क्योंकि कराची में वो नहीं है, यानी कि सिंध में बहुत कम है, उस वजह से वो महंगा हो गया। अच्छा, तो ये इनकी ज्यादा कीमत होने की वजह क्या है? कि खूबसूरती बहुत अच्छी है, कि तादाद कम है? बिल्कुल ठीक, तादाद कम है। तो आप इसकी ब्रीडिंग के बारे में भी कुछ कर रहे हैं? जहरी बात है, हम ब्रीडिंग के बारे में ही ये रखा हुआ है। जो बकरा भी आपको मैं दिखाऊंगा इसको ब्रीडिंग के तौर पे ही रखा हुआ है। तो आप इसका क्रॉस किसके साथ करवा रहे हैं? मैं इसका क्रॉस कराऊंगा हर एक बकरी के साथ। अच्छा। बीतल के साथ भी करवाएंगे, राजनपुरी के साथ भी करवाएंगे, मक्खी चीनी के साथ भी करवाएंगे। ठीक, यानी कि एक अंग्रेजी की फॉर्म में हम इसको कहते हैं स्प्लिट तैयार करेंगे। आप स्प्लिट को आगे से रिलेटेड लाइन में बनाना चाह रहे हैं, उसके लिए बकरे को अभी हम इसे ब्रीडिंग कराएंगे 8 दांत पे। अच्छा, माशाल्लाह। और अभी ये 6 दांत पे, 6 दांत पे है। इसको अभी तक मैंने 1 या 2 बकरियों घर की बकरियों पे भी अभी ब्रीडिंग की है इसकी। ठीक है। तो अभी हमारा इरादा कि फरवरी में हम जाएंगे और बकरियां आएंगी हमारी। इसको आप जो नए शौकीन हैं, जो शौक वगैरह कर रहे हैं, या फार्मर्स जो हैं जो इसको कमर्शियली लेके चलते हैं, आपने कैसा इस शौक को पाया या इस कारोबार में कैसे आए? इस कारोबार में ना मुझे तो सिर्फ गुलाबी का शौक था, तो मैंने सोचा था कि इस दफ़ा ना लाहौर में इनको प्रमोट किया जाए थोड़ा सा। जबरदस्त। ताकि लोगों को नजर आए कि गुलाबी नस्ल है। यहाँ पे लोगों को पता ही नहीं है, पर तो इसका ना गुलाबी का नहीं पता। नहीं पता, अभी पंजाब में नहीं है किसी के पास, मेरे पास ही थे। अच्छा, माशाल्लाह। जी हाँ। यानी कि पंजाब में गुलाबी लेके आने वाले आप ही हैं। तो अच्छा। और मेरे माशाल्लाह बकरे ओपनिंग के दूसरे दिन में 7-8 बकरे थे मेरे पास। अच्छा, आप यानी कि कमर्शियली भी काम करते हैं? जी हाँ, मैं सिर्फ गुलाबी का ही काम करता हूँ। गुलाबी बकरे का ही काम? लाहौर में जितने भी बकरे गुलाबी दिए गए हैं इनके गोट फार्म से दिए गए हैं, एनके गोट फार्म के नाम से। तो ये आपका कोई फार्म वगैरह भी है? हमारा फार्म है, सुबह असल पे हमने फार्म बनाया हुआ है। और ये नस्ल को इसलिए घर पे रखा हुआ है, यहाँ पे रोजा आया जाता है, वहाँ पे रोजा नहीं जाना मुश्किल है। तो इनकी हिफाजत इतनी ज्यादा करनी पड़ती है कि हम आपको बता नहीं सकते। मुश्किल काम तो बहुत हैवी है। गुलाबी बकरा अगर रखना है तो उसके लिए जिगरा भी बड़ा होना चाहिए, सफाई का बहुत इतनी ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, इसका जो छोटा बच्चा है, अगर कोई गुलाबी का पंजाब में शौक करना चाहता है, अगर गुलाबी का जो अच्छा प्योर क्वालिटी में है ना बच्चा, वो इस टाइम 2 लाख से ऊपर का। अच्छा। जी हाँ, अगर वो भी आपको अगर वो दे दें तो ठीक। यानी कि और ये बस अल्लाह का एक करम है कि किसी ने मुझे ये तोहफा भेजा था। अच्छा, आपको ये तोहफा आया था? तोहफा ही समझ लें, क्योंकि बस किस्मत अच्छी थी और मेरा बकरा बहुत अच्छा निकला।
क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा हो गया माशाल्लाह। अभी आपको बताया कि कराची में और सिंध में सिर्फ 3 बकरे हैं, उनमें मेरा बकरा शामिल है माशाल्लाह। और इनके अमूमन ऐसे होते हैं, इनके सींग ना थोड़े टेढ़े होते हैं, ठीक, लेकिन मेरे पास जो बकरा है इसके ना बोदा सींग है, वो बहुत अच्छी क्वालिटी में आ गए मेरे पास। बिल्कुल सही। अच्छा, जो आप कमर्शियल काम करते हैं उसमें यानी कि ईद के सीजन में काम ईद के सीजन में करते हैं, वैसे बच्चे आ जाएं तो दे भी देते हैं, और ये बच्चा हमारे बंदे को नहीं देते, उससे पहले पूरे तरीके से पूछा जाता है कि भाई तू पहले शौक करता है, तो फिर ये बच्चा देते हैं, क्योंकि फिर वो नस्ल खराब ना कर ले, नस्ल भी ना खराब कर ले और बच्चा ना मर जाए, पैसे भी ज्यादा लगे होते हैं, तो फिर हर आदमी को हम नहीं देते ये बच्चा। ठीक, तो आप यानी कि सिर्फ गुलाबी का शौक करते हैं, और अगर लाहौर के अलावा पंजाब में कोई आपसे गुलाबी खरीदना चाहे तो मैंने आपसे पहले भी कहा है कि हमारे बंदे को ये बकरा नहीं देते पहले, जब तक उसके कोई 2-3 साल का एक्सपीरियंस ना हो, सही, तो वो रखे तो फिर गुलाबी बकरा रखे, वरना ना रखे, मार यानी कि आपका कहने का मतलब ये है कि सिर्फ ये आप कारोबार की नजर से नहीं लेके चलते, ये सबसे पहले शौक है। शौक है, तो आप शौक वाले जिस बंदे ने 2 लाख का 2.5 लाख का बच्चा लेना है तो कोई शौकीन आदमी रखेगा ना उसको। बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो नोमान भाई, हम आपका अब शौक देखना चाहेंगे, जरूर दिखाते हैं। अच्छा नोमान भाई, हमने देखा कि आपकी इस बकरे के साथ काफ़ी एफिलिएशन है, ये बकरा माशाल्लाह देखने में हमें बड़ा खूबसूरत लगा, और अल्लाह की मेहरबानी से पंजाब में गुलाबी बकरा आप किसी के पास नहीं देखेंगे। सही, ठीक है ना। तो इस दफ़ा ये मैं तैयार कर रहा हूँ, कराची लेके जाना है मैंने इनको। अच्छा। सिंध वालों के साथ इस दफ़ा जोड़ डालना है, कराची वालों के साथ। लाहौर वाले तो अभी इसका शौक नहीं कर रहे हैं। ठीक, तो अभी हम बड़े शो में जाएंगे, जो एक्सपो लगती है कराची में, पाकिस्तान की सबसे बड़ी एक्सपो है, जो गुलाबी बकरे की होती है। हाँ जी बिल्कुल। उसके लिए ये बकरा मैं अभी इसको तैयारी पे लगाने वाला हूँ। इसको हैवी वेट में मैं लेके जाऊंगा अल्लाह के फजल करम से। और माशाल्लाह आप ये बकरा देख सकते हैं, इसकी चाल डाल, इसका सबसे पहले इधर आए, कराची में भी ये सींग का बकरा किसी के पास नहीं है। सही, बोधे सींग में, इसको बोधे सिंह कहते हैं। जी हाँ। अच्छा, इसकी क्या वजह है कि इसको ये कहते हैं? हाँ, इसकी चिपटे हो जाते हैं ना, साथ चले जाते हैं ज़रा। तो कराची वालों तैयार रहो, एनके गोल्ड फार्म लाहौर से आपके साथ मुकाबला करने के लिए आ रहा है। ज़बरदस्त, सही, ठीक। और अगर है किसी के पास तो अभी भी करना चाहिए तो बेशक वो कर सकता है। अच्छा, अगर कोई पंजाब में आपके साथ मुकाबला करना चाहिए? पंजाब में इसका मुकाबला कोई कर ही नहीं सकता अभी। अच्छा, यानी कि पंजाब में ये किसी के पास है तो आए हमारे साथ शौक करे इसका, हम भी उसको करवाएंगे, वो हमें करवाए। अच्छा, जो मुकाबले में जा रहे हैं उसमें क्या क्या पॉइंट्स होते हैं? उसमें हर एक चीज़, हाइट देखी जाती है, इसके कानों की लेंथ देखी जाती है, ठीक, इसकी झालर माशाल्लाह देखी जाती है, इसके पैर देखे जाते हैं माशाल्लाह, आगे पीछे से आप देखेंगे एक जैसे होंगे, कोई टर्न नहीं करेगा पैर इसका। ठीक, और माशाल्लाह इतना लगा हुआ है इस बकरे के साथ, आपने तो अभी देखा ही है, और अभी आपने इसको टच तक नहीं किया। अच्छा, ये 1 जनवरी को पूरे 2 साल का हो जाएगा, न्यू ईयर पे। ये 2 साल का यानी कि बकरा होगा, 2 साल का हो जाएगा पूरा, 6 दांत का। उसमें वजन वगैरह भी देखा जाता है? वजन देखा जाएगा, हुसन देखा जाएगा, हुसन तो आपके सामने दिखा रहा है बकरा, ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही है माशाल्लाह। कोई भी चीज़ आप देखेंगे ना आपको पिंक ही नजर आएगी। और अभी तो ये 1 माह हो गया ना, इसको नहलाया नहीं है क्योंकि सर्दी बहुत है। बिल्कुल सही। और सर्दी से ये बुरा मनाता है बकरा, इसलिए हमने इसको नहलाया नहीं हुआ। सही, ठीक है ना। फिर भी आप देख रहे हैं कि कोई गंदगी आपको नजर नहीं आएगी। बिल्कुल सही कह, यहाँ पे आपको स्मेल नहीं आएगी। अभी ये आंडू बकरा आपको स्मेल नहीं आ रही। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है ना। तो इसको रखने का ये हमारे उस्ताद हैं जी, नदीम साहब, ये रोज़ आके इस बकरे को देखते हैं, मैं ज़रा कम देखता हूँ। बिल्कुल, मैं आता हूँ और सिर्फ खेलता हूँ इनके साथ, इंजॉय करता हूँ। और नदीम साहब को रोज़ दिखाया जाता है, जो लड़का भी आपने देखा था जो यहाँ पे काम करता है, सही, वो आगे कोई मसला मसाइल आए तो वो नदीम साहब को कहते हैं कि नदीम साहब बकरे को आज ये मसला है, और ये बकरा बाहर निकाल के देखते हैं और वो चीज़ें देते हैं। सही, जो इनका जो नुक्से हैं जो हम लोग नहीं ओपन करते। बिल्कुल, क्योंकि उसमें ओपन करने का एक वजूहत होती है, जब हम इनको मसाले देते हैं इनकी खुराक बढ़ जाती है। अच्छा। जब लोग इनको खुराक अफोर्ड नहीं कर पाते फिर बकरा बैक होना शुरू हो जाता है। बिल्कुल सही। ये वजूहत है, नदीम साहब किसी को अपना नुकसान नहीं देते। अच्छा, जो मेन वजूहत है। फिर वो कहते हैं जी नदीम साहब ने बकरे को जो नुकसा दिया था उसे बकरा नहीं बना। भाई जब आप मसाले देते हो ना तो उसके साथ खुराक भी देनी पड़ती है। बिल्कुल सही। तो खुराक ये नहीं कि आप 1-2 कदम बढ़ाएंगे, नहीं 20-20 कदम बढ़ाने पड़ते हैं। अच्छा, माशाल्लाह। जब आप इसको ये बकरे को जब आप 7-8 किलो चना देंगे एक टाइम का, 2.5 किलो कनक देंगे, 15-16 किलो लूसन देंगे, फिर उस टाइमिंग के हिसाब से हमारे पास एक मसाला जो हमारे नदीम साहब ने अपना उनका मसाला दूध भी, जिससे हम इनका पेटा बढ़ाते हैं खुराक देने के लिए। बिल्कुल सही। वो दूध में डाल के हम देते हैं। बिल्कुल ठीक। तो वो हम लोग इसलिए नदीम साहब किसी को नहीं देते, जब उनको खुराक देनी पड़ती है वो कहते हैं बकरा बैक हो रहा है। वैक्सीन टोटली पूरी हम करवाते हैं हर 2-3 माह के बाद। सही। अब इनको नमूनिया की वैक्सीन हो गई है,
ठीक, वो लाजमी करवाएं, सर्दी है। बिल्कुल सही। उससे बकरा ग्रोथ अच्छी रहता है। जिल्द के ऊपर जो ये बाल देख रहे हैं आप माशाल्लाह शाइन लेगा। हाँ ये जी। तेल देने से, हमारे मसाले देने से। तो ये चीज़ें अगर वो लोग जो कहते हैं कि जी बकरे बनते हैं, बकरे हर कोई बन जाते हैं, टाइम देना पड़ता है उनको। बिल्कुल सही, प्यार करना पड़ता है, शौक का काम है ये। बहुत शुक्रिया नुमान भाई आपके वक्त का, आपने हमें स्पेशल वक्त दिया। इंशाल्लाह जब ये तैयार हो जाएगा इंशाल्लाह मुकाबले के लिए, हाँ, तो जब ये इसको मुकाबले गए फिर इसकी मूवी नहीं देंगे। सही, ठीक है, फिर बिल्कुल मूवी सही। उसी दिन देंगे जिस दिन हम इसको यहाँ से लेके चलें, जाएंगे। इंशाल्लाह। कराची वालों भूलना ना, एनके गोड फार्म आ रहा है आपके साथ गुलाबी बकरे का शौक करने। बिल्कुल सही। आप भी करवाएं, हम भी करवाएं। अल्लाह की रहमत से अगर कराची में 3-4 जो भी बकरे हैं उनमें ये बकरा भी इंशाल्लाह शामिल ज़रूर होगा।